हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? खैरियत से हैं? आज मैं गया था ईद के चौथे दिन, मैं कहा दोस्तों के साथ बाहर निकले ज़रा, कोई आइसक्रीम वगैरह खाएं, कोई बर्गर शर्गर खाएं। तो ये मुझे आइडियल लगा। मैकडोनल्ड की शानदार आवाज़ चल रही थी, तो बड़ा क्लास का मौसम था। ज़बरदस्त ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाई है, कोई साथ बर्गर शर्गर भी खाए हैं। ये कोई गेस तो करें, ये कहाँ हूँ मैं इस वक्त? कौन सा वाला मैकडोनल्ड है ये? आपने अगर देखा है तो फिर बताएं कि ये कहाँ पे है। आप भी अब चौथे दिन अगर निकले हैं तो वो भी बताएं कि आप कहाँ गए थे, क्योंकि आज ये चौथा दिन है। बाहर तो यही लग रहा है कि जैसे ईद ही है।